हेलो फ्रेंड्स, आज हम ठीक कर रहे हैं 4440 सेलकॉन का कार्ड है और ये फटी फटी आवाज़ कर रहा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। इसमें ये प्रॉब्लम है, इसको हम ठीक करेंगे और फिर इसको ओके करेंगे। हेलो गाइस, हमने इसकी दोनों आईसियाँ चेंज कर दी हैं। अब हम इसको आपको चला कर दिखाते हैं। The Bluetooth device is ready to pair. एकदम साफ आवाज़ आई। एक लाइक कीजिए।